औदुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, मैं हूँ आपका मेज़बान और आपका दोस्त असद अलीम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। आज हम पी की साउंड सीखेंगे। पी की आवाज़ है प। पीस टुकड़ा। पैरट तोता। प्लांट पौधा। प्लम आलू बुखारा। पोर्ट बंदरगाह। पेन कलम। Guys, for more videos, subscribe Asad Aleem 40.